हेलो दोस्तों, कैसे हैं? मेरे ख्याल से अच्छे होंगे। हम आ चुके हैं पार्किंग चेक इन करने। देख सकते हैं 918 में हम देखने जा रहे हैं क्या प्रॉब्लम है, इसको देख के बताते हैं। अंदर जा रहे हैं, देख सकते हैं यहाँ तो होस फट गया है। देख सकते हैं तेल कितना गिरा है, स्टीयरिंग व्हील होस तेल फटा है। यहाँ देख सकते हैं कितना गीला हो चुका है चारी ओरी। इसको चेंज करने रिपोर्ट भेजेंगे तो लड़के लोग चेंज करने आएंगे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय सिंगरौली, जय भारत।